छोटी चिड़िया और बड़ा पेड़। एक जंगल में एक नन्ही चिड़िया रहती थी। वो रोज एक बड़े पेड़ पर आकर बैठती और मीठा गीत गाती। एक दिन तेज आंधी आई। पेड़ डगमगाने लगा, डालियां टूटने लगीं। चिड़िया डर गई, पर उड़कर भागी नहीं। वो बोली, पेड़ ने मुझे धूप, छांव और घर दिया है, आज मैं इसे अकेला नहीं छोड़ूंगी। आंधी थमी, पेड़ बच गया। पेड़ ने मुस्कुराकर कहा, आकार छोटा हो या बड़ा, साथ निभाने वाला दिल ही सबसे बड़ा होता है। सीख: सच्ची दोस्ती हालत नहीं देखती,